वेलकम टू बैक माय यूट्यूब चैनल। आज हम इस वीडियो में बात करेंगे कि आपके मोबाइल में अगर साउंड नहीं आ रहा तो उसको कैसे ठीक करें। तो चल इसके लिए हम चलते हैं सेटिंग पे। सेटिंग्स पे जाने के बाद देखिए आपको चले जाना है साउंड एंड वाइब्रेट पर। साउंड एंड वाइब्रेट पर जाके आपको चेक करना है सभी ऑप्शन ऑन है या नहीं। देखिए मीडिया का साउंड ये भी ऑन होना चाहिए। रिंगटोन अलार्म ये सब फुल कर दीजिए आपको। उसके बाद आपको चले ना नीचे आकर देखना है डू नॉट डिस्टर्ब। ये देखिए नीचे लिखा होगा डू नॉट डिस्टर्ब। ये देखिए ऑफ है या नहीं। आपको मोबाइल में ऑफ होना चाहिए। अगर ऑन है तो उसको ऑफ कर लीजिए। अगर आपको इधर नहीं मिल रहा डू नॉट डिस्टर्ब तो आप एक काम कर सकते हैं, ऊपर सर्च कर सकते हैं डू नॉट डिस्टर्ब। ये डू नॉट डिस्टर्ब आ जाएगा इसे सर्च करने से। उसके बाद उसको ऑफ कर लेना है। उसके बाद आपको करना है मोबाइल को एक बार रीसेट करके चेक करना है आपको मोबाइल को। अगर रीसेट करने के बाद इसको ऑन करके देखना है। अगर बाई चांस फिर भी अगर आपका मोबाइल से साउंड नहीं आता है तो आपको एक काम करना है, सेटिंग्स में जाने के बाद अबाउट फ़ोन में जाइए। अबाउट फ़ोन में जाने के बाद देखिए नीचे फैक्ट्री सेटिंग होगा। फैक्ट्री सेटिंग में जाने के बाद इसको फैक्ट्री सेटिंग करना है। एक बात का ध्यान है, अगर आप अपने मोबाइल का फैक्ट्री सेटिंग करते हैं तो आपका जितना भी डाटा है वो डाटा सभी उड़ जाएगा। उसके बाद फैक्ट्री सेटिंग करने के बाद उसको मोबाइल को ऑन करके आपको चेक करना है। अगर फिर भी नहीं हो रहा है बाई चांस तो आपको सर्विस सेंटर में जाके चेक करवाना पड़ेगा। ये मोबाइल का हार्डवेयर प्रॉब्लम हो सकता है। तो ये वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट में बताएं। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब करें।